قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسين مني وأنا من حسين. قال رسول الله نور عيني حسين مني أنا من حسين حسين مني أنا من حسين حسين مني أنا من حسين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي الأبطهي الرسول المسدد والمحمود الأحمد والمصطفى الأمجد أبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين لا سيما بقية الله الأعظم في الأرضين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من ليلنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال أبو عبد الله الحسين عليه الصلاة والسلام بسم الله الرحمن الرحيم ألا ترون أن الحق لا يعمل به وأن الباطل لا يتناهى عنه ليرغب المؤمن في لقاء ربه حقا حقا فإني لا أرى الموت إلا سعادة والحياة مع الظالمين إلا برما. صلوات حضرت ابا عبداللہ الحسین سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ فقرے کہ جن کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی آپ کی خدمت میں امام کے جن فقرات کو پیش کیا اس کے ذیل میں کچھ عرض کرنے سے پہلے آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک مرد مومن یو ایس میں مریض ہیں اور دیگر وہ افراد کے جو مریض ہیں اور پروردگار کی بارگاہ میں ان کے رشتہ دار چاہنے والے دعا کر رہے ہیں ان سب کے لیے مل جل کے پانچ مرتبہ ام یجیب کی تلاوت فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه يكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. يا الله بحق الزهراء وأبيها وبعلها وبنيها پروردگار میں حق اہل بیت اطہار علیہ السلام اس مرد مومن کو شفاء کامل اور عاجل عنایت فرما. جہاں جہاں پر بھی شیعان حیدر کرات مریض ہیں پروردگار ان کو شفاء عاجل و کامل عنایت فرما. صلوات پڑھ دیں محمد اور آل محمد پر.
امام حسین علیہ السلام کے جن نورانی کلمات کو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا اور مسلسل اسی کے تحت گفتگو ہو رہی ہے، اس میں مولا اپنے مقصد قیام کو بھی واضح کر رہے ہیں کہ میں کربلا کی تعمیر کیوں کر رہا ہوں، اور لوگوں کے ذہنوں میں اٹھنے والے سوالات کا جواب بھی دے رہے ہیں کہ اگر کسی کے ذہن میں یہ سوال ہو کہ مولا اگر آپ شہادت کے لیے نکل رہے ہیں تو ان بچوں کو لے کے آنے کی کیا ضرورت ہے، اہل حرم کو ساتھ رکھنے کی کیا ضرورت ہے، تو امام واضح کر رہے ہیں الا ترون ان الحق لا یومل بہ، کیا تم یہ نہیں دیکھ رہے ہو کہ حق پر عمل نہیں ہو رہا ہے، وان الباطل لا یتناہا عنہ، اور کیا تم یہ نہیں دیکھ رہے ہو کہ باطل سے نہیں روکا جا رہا ہے، لیرغب المؤمن فی لقاء ربہ حقا حقا، کہ ایسی صورت میں ایک مرد مومن کے لیے سزاوار ہے، بہتر ہے کہ وہ لقاء پروردگار کی آرزو کرے، فإنی لا ارى الموت الا سعادہ، اور ایسی صورت میں کہ جہاں پر حق پر عمل نہ ہو رہا ہو، باطل سے نہ روکا جا رہا ہو، حسین موت کو اپنے لیے کامیابی سمجھتے ہیں، فإنی لا ارى الموت الا سعادہ والحیات مع الظالمین الا برما، اور ایسی صورت میں حسین ظالموں کے ساتھ زندگی کو ننگ و آر سمجھتے ہیں، اپنے لیے ذلت کا سبب سمجھتے ہیں، تو یہ جو حسین سمجھتے ہیں تو اس پیغام کو بعد شہادت کون پہنچائے گا لوگوں تک کہ حسین کیا فکر رکھتے تھے، کیا سوچ رکھتے تھے، لہٰذا ان اہل حرم کو اپنے ساتھ لے کے چل رہا ہوں، اور جو کچھ بھی میرے بارے میں کسی کے ذہن میں اگر کوئی سوال پیدا ہو رہا ہے تو سمجھ لے کہ میں جو کربلا کے سلسلے سے نکل رہا ہوں تو در حقیقت حق کی راہ کو واضح کرنے کے لیے نکل رہا ہوں، اور اس بات کا اعلان کر رہا ہوں کہ حسینی مکتب کا انداز یہ ہے کہ جہاں پر حق پہ عمل نہ ہو، جہاں باطل کے خلاف کوئی آواز نہ اٹھے، تو حسین اس سماج اور اس معاشرے کا حصہ بننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ جہاں پر حق پامال ہوتے ہوئے لوگ دیکھتے رہیں اور کچھ نہ بولیں، حق کا ساتھ نہ دیا جائے، باطل کی مخالفت نہ کی جائے، کیوں؟ اس لیے کہ حسین آزاد ہیں، حسین حر ہیں، اور میں نے کل آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ حریت یعنی فریڈم اور آزادی جب انسان کے وجود کا حصہ بنتی ہے تو انسان اپنی آزادی کی بنیاد کے اوپر کسی کی غلامی برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ مولا کائنات امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں، لا تکن عبد غیرک، اپنے علاوہ جو تمہاری زندگی ہے اس زندگی میں لا تکن عبد غیرک، کسی غیر کے غلام نہ بنو، کیوں؟ وقد جعلک اللہ حرا، اس لیے کہ پروردگار نے تمہیں آزاد پیدا کیا ہے، جب آزاد پیدا کیا ہے تو اب نہ تم کسی بڑے عہدے دار کے غلام بنو، نہ کسی منصب دار کے غلام بنو، نہ کسی باس کے غلام بنو، کسی کے غلام بننے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ پروردگار نے تمہیں آزاد پیدا کیا ہے، جب تم آزاد رہو گے تو اس کے بعد اس حریت کی زمین پر پھر بندگی کی فصل بوئی جا سکتی ہے، توجہ کیجیے گا، جب تک انسان نے، آپ دیکھیں کسی بھی آپ کسی کھیت میں جائیں، بہرحال یہاں پر کھیت کو کس انداز سے لیتے ہیں، آپ اس کو باغ سمجھ لیں کہ جہاں پر گیہوں چاول یہ جو اگتے ہیں اس کو آپ کھیت کے عنوان سے لیں کہ یہ جو کھیت ہے اس میں آپ جائیں کہ کہیں پہلے سے کچھ بویا گیا ہو، گھاس پھوس اگر وہاں پر ہے تو جو گھاس پھوس ہے وہاں پر دوسری فصل نہیں اگائی جا سکتی ہے، توجہ کیجیے گا، اور خاص طور پر ہم نے دیکھا ہے جہاں پر چاول اگر بوئی جاتی ہے، چاول کی فصل ہوتی ہے، تو خاص طور پر ایک جگہ اس کو رکھ کے پھر دوسری جگہ فاصلے سے اس کو لگایا جاتا ہے، جو ہم آسانی سے اس کے بعد پھر کھاتے ہیں ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا، اس کے لیے بڑی زحمتیں ہوتی ہیں، اس کا مطلب کیا ہے کہ ایک زمین میں اگر ایک چیز ہے تو جب تک وہ ہے
दूसरी फसल नहीं लगाई जा सकती। इसका मतलब यह है कि जब तक तुम्हारी ज़मीन दिल में किसी की ग़ुलामी की फसल है, जब तक ये आज़ादी की जो किश्त है, आज़ादी की जो ज़राअत है, जो आज़ादी की फसल है, जो आज़ादी की खेती है, ये उस वक्त तक नहीं लगाई जा सकती जब तक कि इस ग़ुलामी के पेड़ पौधों को और उसके जो सारे खसो खाशाक हैं उसे दूर न कर दिया जाए। और जब ये दूर हो जाएंगे, तो जब ये ज़मीन तुम्हारी आज़ाद हो जाएगी और इस पर किसी की ग़ुलामी की छाप नहीं होगी, तो अब यहीं से बंदगी के फूल निकलेंगे। यहीं से फिर बंदगी की फसल सामने आएगी। और बंदगी की फसल के लिए ज़रूरी है कि ज़मीन हमवार हो, आज़ाद हो, ज़मीन दिल आज़ाद हो। तवज्जो कीजिएगा, इस मंजिल पर जो चीज़ काबिल गौर है और हमारे लिए तवज्जो इस पर करने की ज़रूरत है कि जब तक ये हमारा दिल खाली नहीं होगा, जब तक इसमें कूड़ा करकट और सारे मसाइल रहेंगे, जब तक सारी चीज़ें इसके अंदर रहेंगी, जब तक इसमें मादियत रहेगी, जब तक ख्वाहिशें रहेंगी, जब तक दुनिया रहेगी, उबूदियत और बंदगी नहीं आ सकती है। और इसीलिए मौला ने फरमाया कि तुम्हें परवरदिगार ने आज़ाद पैदा किया है, और जब आज़ाद पैदा किया है तो तुम्हारी फितरत में नहीं रखा है कि तुम ग़ुलाम बन जाओ, ग़ुलाम ना बनो। परवरदिगार ने नहीं चाहा है। और ना सिर्फ ये कि दूसरे का ग़ुलाम ना बनो, नहीं, अपनी शहवतों के ग़ुलाम भी मत बनो। मन तरक शहवात काना हुर्रा, तो जो शहवतों को तर्क कर दे वही हुर है, हुर्रियत ये है। और कभी ऐसा होता है कि इंसान समझता है कि वो आज़ाद है लेकिन हकीकत में ग़ुलाम होता है। मैं एक छोटी सी मिसाल के ज़रिए से बात को वाज़े करूं, जो मेरे जवानों के लिए और बच्चों के लिए भी बात वाज़े हो जाए। एक शख्सियत हैं शेख तहरानी, आरिफ हैं, और मसाइल को, चीज़ों को उस तरह से नहीं देखते जैसे हम देखते हैं ज़ाहरी तौर पर। एक उनके दोस्त बहुत बड़े बिजनेसमैन, बहुत बड़े ताजिर, बहुत सर्वतमंद, बहुत पैसे वाले, उन्होंने एक घर बनवाया, बहुत ज़बरदस्त लकोदक आलीशान घर, कई मंजिला घर, जिसमें जो कुछ भी इस दुनिया में है वो सब कुछ उन्होंने उसमें रखा। अपने कई एकड़ ज़मीन पर उनका आलीशान, उसे घर कहें, महल कहें, कसर कहें, जो भी बहरा, लेकिन इमारत उन्होंने तामीर कराई। दुनिया भर के जो बेहतरीन आर्किटेक्ट थे, बेहतरीन इंजीनियर, दुनिया भर से बुलाए और उनको काम पे लगाया, और कई सालों बाद ये घर तैयार हुआ। जब घर तैयार हुआ तो आमतौर पर ऐसा होता है कि घर पर जब बनता है तो जो बाईमान लोग होते हैं वो किसी मुकद्दस हस्ती को, किसी आलिम को, किसी बुज़ुर्ग को लेके आते हैं कि इनके ज़रिए से हमारे घर में बरकत आएगी। तो शेख तहरानी के पास गए कि हुज़ूर आप हमारे घर में तशरीफ़ लाएँ। उन्होंने कहा ठीक है, पर दोस्त थे, कबूल कर लिया। घर में आए, देख रहे हैं कि भाई ये घर तो क्या है, पूरी हवेली है, ये घर क्या है, पूरा शहर है, इसके अंदर बागात भी हैं, अलग अलग चीज़ों के बागात हैं, जो उस मुल्क में जो भी सारी चीज़ें होती हों उनके बागात हैं। एप्पल अलग है मिसाल के तौर पर, ऑरेंज अलग है, और सारे अंगूर की बेलें सब हर तरफ, आबशार हैं, जो कुछ भी हो सकता था आर्टिफिशियल जितनी भी चीज़ें इस दुनिया में, वो सब उन्होंने इकट्ठी कर ली अपने घर में। हर तरफ देख रहे हैं कि तो टीला भी है और पहाड़ी भी है और ये भी है और वो भी है, बेहतरीन बेडरूम अलग अंदाज का है और ड्राइंग हॉल अलग अलग है और किचन अलग है। सब हैरत से शेख तारा, तवज्जो की, हैरत से शेख तारा नहीं देख रहे हैं, सब तरफ जहाँ जहाँ वो लेके जा रहे हैं देख रहे हैं। तो उनको महसूस हुआ, जिन्होंने घर बनाया था और घर के मालिक थे, कि शेख तारानी को घर बहुत पसंद आ रहा है, बड़ी गौर से देख रहे हैं। तो कहने लगे कि इसके अंदर आप कोई नक्स नहीं निकाल सकते, तवज्जो कीजिएगा, इस घर के अंदर कोई नक्स, कोई कमी नहीं निकाल सकते कि इसमें कोई कमी है। मैंने जो बनवाया है, बेहतरीन दुनिया के जो इंजीनियर हो सकते थे उन्हें मैंने लिया है और उनके ज़रिए से ये घर की तामीर की है, बेहतरीन, जो कोई भी अपनी फील्ड का माहिर था उससे बनवाया है। जो दरवाजे हैं, डोर हैं, ये सारे विंडो, ये सब उन लोगों से बनवाया जो इसके माहिर थे, जो कलर है वो उससे, जो उसका माहिर था, जो जिस तरह से भी जो सारी चीज़ें हो सकती हैं, किचन उससे बनवाया जो अपनी फील्ड में माहिर था। तो कोई भी इसमें नक्स आप नहीं देख सकते। तो शेख तहरानी मुस्कुराए और मुस्कुरा के उन्होंने कहा कि इसमें तो मैं बहुत बड़ा नक्स देख रहा हूँ, इस घर के अंदर मैं बहुत बड़ा नक्स देख रहा हूँ। ये कैसे हो सकता है, बेहतरीन इंजीनियर मैंने बुलाए हैं, पैसा खर्चा किया है मैंने, ऐसा तो अपनी ज़िंदगी में इतना दिल लगा के कोई काम किया ही नहीं जितना इस घर में मैंने दिल लगा के इस घर को बनवाया है। कैसे हो सकता है कि इसके अंदर कोई नक्स नहीं, कोई नक्स नहीं हो सकता, इसमें हो ही नहीं सकता।
पूरी पूरी टीम बेची है, रिसर्च की उन्होंने और उसके बाद मॉडल तैयार किया है और मैंने कई लोगों से इसको दिखवाया है। ऐसा कैसे, सब ने इसको अप्रूव किया कि हाँ ये बेहतरीन है, उससे बेहतर नक्शा नहीं हो सकता, तो मैंने बनवाया है इसको। कहा नहीं, इसके अंदर नक्श है। आप बताइए नक्श क्या है, हाथों को जोड़ा, बताइए नक्श क्या है। कहा नक्श ये है कि इस घर से दिल छुड़ाना बहुत मुश्किल है। इस घर से जो तुमने बनाया है, अपनी तमन्नाओं की आरजुओं का जो तुमने महल बना लिया है, इससे तुम दिल छुड़ा सकते हो? यानी अगर कोई कहे कि घर छोड़ दो तो तुम छोड़ सकते हो? नहीं। यानी इसका मतलब यह है कि तुमने अपनी गुलामी का एहतमाम किया है। तुम आज़ाद हो, बाहर आज़ाद हो, लेकिन इस घर में आके कैदी हो, गुलाम हो इस घर के। इसलिए कि इस घर को मेंटेन करने में जो कुछ तुमने किया है, वो सारी तुम्हारी जो जहन की एनर्जी सर्फ हुई है, वो अपनी जगह पर है। अब उसके बाद जो मंजिल है ये कि इस घर से तुम अपना दिल नहीं छुड़ा सकते। तो अजीजों, एक मंजिल ये होती है कि कभी कभी इंसान अपने आप अपने गुलामी के असबाब बनाता है, और वो वहाँ पर होता है जब अपनी शहवतों का गुलाम बन जाता है। और जो रिवायत कहती है वो इस चीज़ को बयान करती है कि परवरदिगार ने तुम्हें आज़ाद पैदा किया है, न किसी दूसरे के गुलाम बनो, न अपने नफ्स के गुलाम बनो। एक सलावात पढ़ दें मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। और यही वो मरहला है कि जहाँ कभी ऐसा होता है कि इंसान जो सोचता है कि हम आज़ाद हैं, वो सोच रहा है कि हम आज़ाद हैं, लेकिन कभी ऐसा होता है कि उसकी रूह गुलाम होती है, उसकी फ़िक्र गुलाम होती है, दुनिया का वो गुलाम होता है, किसी का गुलाम नहीं होता, दुनिया का होता है। किसी आलिम से किसी ने पूछा कि भाई कैसे पता चले? कहा कि तो दीन और दुनिया के दरमियान जो टकराव पैदा होता है, तो देखो बिजनेस बहुत फलेगा फूलेगा, बहुत आगे बढ़ेगा अगर सूद लोगे, अगर झूठ बोलोगे, अगर किसी को धोखा दोगे, तो बहुत फलेगा फूलेगा। अब यहाँ पर ये मंजिल है कि इंसान फैसला करे कि वो क्या करता है। एक बहुत बड़ी डील हो रही है, हो जाएगी, लेकिन ज़रा सा सच बोल दिया, डील कैंसिल है। लाखों का फ़ायदा हो रहा है, थोड़ा सा झूठ बोल दो, ये मंजिल है। अब यहाँ पे पता चलता है इंसान ग़ुलाम किसका है। इंसान दुनिया का ग़ुलाम है कि बंदे परवरदिगार है। जो बंदे परवरदिगार है वो आज़ाद होता है, और जब वो आज़ाद होता है तो उसके अंदर सच्चाई पाई जाती है, उसके अंदर सदाकत पाई जाती है, उसके अंदर अमानत पाई जाती है। वो अपने फ़ायदे के लिए किसी को धोखा नहीं देता, वो आज़ाद होता है। और इसी आज़ादी को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बयान किया है, अपने फ़ायदे के लिए वो उसूलों का सौदा नहीं करता। मैंने कल कुछ नमूने पेश किए थे, आज कुछ और नमूने आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। मुस्लिम इब्ने औसजा, इमाम का जाबाज सिपाही, इमाम ने जब क़याम किया है करबला की सरज़मीन पर, पहुँचे हैं मौला, तो पहुँचने के बाद आपने पीछे खंदक खो दिए। जब आपने खेमे लगाए हैं तो खंदक इसलिए कि दुश्मन फौरन हमला ना कर सके, और खंदक में आग है। जब ये लश्कर के अशकिया के से मुतालिक जो अफराद हैं वो आए हैं, तो उन लोगों ने जब देखा है कि ये आग है और उसको लांग के हम उधर जा नहीं सकते, तो ख़ास तौर पर शिमर आया है, और शिम ने आगे कहा, अजीब बेहुरमती की, एहानत की है, कि हुसैन तुमने उस दुनिया से पहले इस दुनिया में माज़ल्ला आग रोशन कर ली है। तो इस मंजिल पर कि जहां मौला ने कुछ आयात की तिलावत की है, जवाब दिया है, वहीं पर मुस्लिम इब्ने औसजा जाए, तवज्जो कीजिएगा, हुसैन की हुर्रियत को देखें, हुसैनी लाइफ स्टाइल को देखें, हुसैनी तर्ज ज़िंदगी को देखें, कि मुस्लिम इब्ने औसजा कहते हैं कि मौला ये इस वक्त जो शिमर है ये मेरी दस्तरस में है, और चिल्ले कमान में तीर को जोड़ते हैं और कहते हैं कि मौला इस तरह से इसका मैंने निशाना लिया हुआ है कि मेरा निशाना चुकेगा नहीं, लेकिन मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, आप इजाज़त दें तो मैं इसका काम तमाम करूँ। कौन है? शिमर है। क्या मौला को नहीं पता यही शिमर मेरा कातिल है? पता है, लेकिन ये हुर्रियत हुसैनी है। हुसैन आवाज़ देते नहीं, जब तक इसने कोई जुर्म नहीं किया है हम इसे सज़ा नहीं देंगे। नहीं, यानी दुश्मन बिल्कुल दस्तरस में है, कुछ नहीं करना है, मौला को सिर्फ लबों में हरकत देना है, ये बस कह देना है कि हाँ मुस्लिम इब्ने औसजा इसका काम तमाम करो, शिमर का काम तमाम हो जाएगा। लेकिन नहीं, हुसैन आवाज़ देते हैं कि नहीं, इसका काम तो तमाम हो जाएगा लेकिन मेरे दीन का काम भी तमाम हो जाएगा। मैं अपनी कुर्बानी देकर दीन को बचाने के लिए आया हूँ, अपने आप को बचाने के लिए नहीं आया हूँ। नारे हैदरी, लबैक या
लबैक या हुसैन, हुसैनियत जिंदाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, पर दुश्मनान अहले बैत आवाज़े बुलंद पंजे तेरी सलवार। एक सलावत पढ़ दें मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। ये तरह से ज़िंदगी, ये लाइफ स्टाइल ही हमें कहाँ मिलेगा कि जब दुश्मन सामने उसका निशाना लिया हुआ है और ऐसा फौजी और ऐसा सिपाही है जो कह रहा है कि मेरा निशाना चूकेगा नहीं, बिल्कुल मेरे सामने है, आप उसे पता भी नहीं चलेगा, लेकिन मौला इजाज़त नहीं देते। और उसके बाद फिर कितनी सख्तियाँ हैं जो मौला ने बर्दाश्त की हैं। यही शिमर है जो सीने पर बैठा है, और शिमर जाल सुनल्ला सदर और ज़ैनब तल्ले ज़ैनबिया से देख रही है। ये सारी मुसीबतें हुसैन ने बर्दाश्त की हैं, लेकिन हुर्रियत अपनी मंजिल पर है। और किस मकाम पर है हुर्रियत कि जब मौला जख्मों से चूर ज़मीने करबला पर आए हैं। आप देखें हुर्रियत, ये आज़ादी क्या है जो हुसैन हमें बताते हैं। दुनिया में फ्रीडम का सिर्फ नारा है, आप देखें हुसैन किस मंजिल पर आज़ाद हैं कि जब जख्मों से चूर ज़मीने करबला पर आए हैं तो इतने तीर पैवस्त हैं जिनका शुमार मुमकिन नहीं है, इतने ज़ख्म हैं, हर एक जगह से लहू टपक रहा है। उस मंजिल पर जब शिमर चला है तो डर रहा है, खौफ के आलम में है कि कहीं ऐसा ना हो कि हुसैन, चूँकि मालूम है शेर खुदा के बेटे हैं, हैदर कर्रार का लहू हुसैन की रगों में गर्दिश कर रहा है, लिहाजा खौफ है। तो अब डर रहा है और फ़ौज में ये कानाफूसी हो रही है, बातें हो रही हैं कि क्या हुआ, कि अब हुसैन उठ सकते हैं कि नहीं उठ सकते, अभी हुसैन के वजूद के अंदर ताकत है कि नहीं। तो कहता है मैं अभी पता लगाता हूँ ताकत है कि नहीं। देखें हुर्रियत कहाँ पर है, कैसे पता लगाता हूँ, कहता है कि हुसैन के वजूद के अंदर जो हुर्रियत है, जो गैरत है, वो गैरत बताएगी कि हुसैन जिंदा है कि नहीं है। क्या कहता है, कहता है कि ए हुसैन, फौज ने तुम्हारे ख्याम की तरफ हमला कर दिया है, झूठ बोलता है, ख्याम की तरफ हमला कर दिया है और तुम्हारे अहले हरम की तरफ जा रहे हैं गारत करने के लिए। तो वो मंजिल है कि तारीख कहती है, मक्तल ये कहता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने तीरों पे तीर खाए हुए हैं, जख्मों पे जख्म हैं, लेकिन अपनी सारी ताकत को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने समेटा, अर्ज़ करबला पर अपनी कोहनी को रखा और कोहनी को रखने के बाद पूरी ताकत से जितना हो सकते थे बुलंद हुए, और बुलंद होने के बाद ये फिक्र इरशाद फरमाए, या शियत आलाबी सुफयान इन लम यकुन लकुम दीनुन व कुंतुम ला तखाफून अल माद फकूनू अहरार फी दुनियाकुम। ए आलाबी सुफयान के मानने वालों, अगर तुम दीन को नहीं मानते हो तो कम से कम अपनी दुनिया में आजाद बन के तो जियो। ये हुसैन उस मंजिल पर पैगाम हुर्रियत दे रहे हैं। कौन हुसैन है, हमने कहाँ पहचाना हुसैन को, ए आल अबी सुफियान, सुफियान के मानने वालों, या शियत आल अबी सुफियान इन लम यकुन लकुम दीनुन, अगर तुम दीन को नहीं मानते हो, वकुंतुम ला तखाफून अल माद, और तुम्हें माद और क़यामत से खौफ नहीं, तुम जानते ही नहीं हो कि कोई माद है, तुम्हें यकीन ही नहीं है कि क़यामत में तुम्हें जवाब देना है, तो ठीक है तुम दुनिया परस्त हो तो कम से कम अपनी दुनिया में, पकूनु अहरारन फी दुनियाकुम, तो अपनी दुनिया में तो आज़ाद बन के जियो। तुम्हारा जो कुछ ताल्लुक है मुझसे है, दुश्मनी मुझसे है, मेरे बच्चों ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, ये अहले हरम ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, इनकी तरफ क्यों तुम आगे बढ़ रहे हो। इसका मतलब ये है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उस मंजिल पर कि जहाँ आखिरी सांसें हैं आपकी, कि जहाँ पर आपको पता है कि ज़्यादा देर अगर शिमर ना भी आता, अजीज़ो बहुत मज़लूमियत की दास्तान है, अगर ना भी आता और खंजर ना भी चलाता तो ज़्यादा देर हुसैन जी नहीं सकते थे। जिसके सीने पर अकबर का दाग हो, जिसने अली असगर को अपने हाथों पर उठाया हो, जो सुबह से लेके शाम तक अपने जानसारों की लाशें लेके आया हो और जख्मों से चूर हो, कितनी देर जिंदा रह सकता था। लेकिन अजीज़ों उसके बाद जो थोड़ी सी भी जिंदगी है, हुसैन ये बताना चाहते हैं, ए मेरे शियों, ए मेरे चाहने वालों, ए मेरे मानने वालों, याद रखो हुसैन को चाहे थोड़े ही अरसे के लिए हो, चाहे एक सांस का वक्त मिले, लेकिन हुसैन को गुलामी की सांस बर्दाश्त नहीं है। चाहे तुम एक सांस लो, आज़ादी की सांस होना चाहिए।
हुर्रियत की सांस होना चाहिए। एक सलावात पढ़ दें मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। और ये जो ज़िंदगी है इमाम हुसैन ने जो हुर्रियत जो हमें बयान की है, जो हमारे सामने पेश की है, अगर ये हुर्रियत ना हो, अगर इस हुर्रियत तक आप ना आए, अगर इस आज़ादी तक ना आए, तो फिर देख लें क्या होता है। आपके सामने वाक़ हर्रा है, सन 63 हिजरी में जो वाक़या हुआ है वो आप देखें। हर्रा, हर्रा कहते हैं एक ऐसे गर्म और काले पत्थर के पहाड़ी इलाके को कि जहाँ पर एक ज़माने में आतिशफिशां हुआ करते थे, और एक ऐसी मंजिल थी कि जहाँ गोया के बड़ी गर्मी हुआ करती थी, इसीलिए उसे हर्रा कहा जाता है। तो ये वो दास्तान है, आप तारीख में देखें कि जो वाक़े हर्रा के नाम से मशहूर है, कि करबला के वाक़े के बाद जब गसीलुल मलाइका अब्दुल्लाह इब्ने हंजला के बेटे ने जब क़याम किया है और आवाज़ बुलंद की है यजीद के ख़िलाफ़, और इस इनके इस क़याम को कुचलने के लिए यजीद ने लश्कर भेजा है मुस्लिम इब्ने उक़बा की सरबराही में, तो इस लश्कर के सिलसिले से ये मिलता है कि 27,000 का ये लश्कर है। और जब ये पहुंचा है तो इसने क्या तबाही मचाई है, 80 सहाबे पैगंबर को शहीद किया है, कत्ल किया है। बहरहाल शहीद का लफ्ज़ तो शायद यहाँ पे मुनासिब ना हो, कत्ल किया है 80 सहाबे पैगंबर, 700 कारियान कुरान, और कुल तादाद अगर आप देखें तकरीबन 11,700 लोगों का खून बहाया है मदीने में। मस्जिद नबवी में घोड़े बांधे गए हैं, 3 दिन तक नमाज नहीं हुई है, और तारीख को उठा के देखें अजीब सूरत हाल है, 1,000 कुंवारी लड़कियां, 1,000 लड़कियों को, अजीब, 1,000 किस तरह से बयान करूं, जिना की गई उनके साथ में, 3 दिन तक अपनी फौज के ऊपर हलाल कर दिया, जो चाहो करो, 3 दिन तक लश्कर शाम ने जो चाहा है किया है। और किस हद तक जुल्म है, माओं के शिकम में अगर बच्चे हैं तो उन बच्चों को शिकम चाक करके निकाल लिया और फेंक दिया गया है। और इब्ने कुतैबा दैनरवी ने तो अजीब बात लिखी है, ये आज की इस दुनिया में आप देखते हैं कि जो दहशतगर्द अनासिर हैं, इस तरह से मार रहे हैं, काट रहे हैं, सारी चीज़ें, ये इनका सिलसिला कहाँ से मिलता है, अजीब उसने दास्तान नकल की है और अजीब बात बयान की है। कहता है कि वो कहते हैं कि एक इसी तरीके से शाम का एक सिपाही किसी के घर में दाखिल हुआ, देखा कि वो पूरा घर लूटा जा चुका था, कुछ भी नहीं था उसके पास, घर में एक खातून थी अपने बच्चे को लिए हुए थी। उस खातून ने सिर्फ उस सिपाही से इतना कहा कि इस घर में जो कुछ था सब लूटा जा चुका है, कुछ भी नहीं है। उसने क्या किया, उस बच्चे को उसकी आगोश से छीना, छीन के इतनी ज़ोर से दीवार पर मारा कि बच्चे का भेजा बाहर आ गया। ये सब करबला के वाक़े के बाद है, यानी तारीख जो बता रही है वो अजीब व गरीब दास्तान है जिसे तारीख पेश कर रही है। यहाँ पे कारी भी मारे गए, यहाँ पे सहाबी भी मारे गए। तारीख ये कहती है कि अहले बद्र में फिर इस वाक़े के बाद कोई ना बचा, सब मार दिए गए, और बड़े बड़े सहाबियों के साथ बेहुरमती की गई, जिसमें जाबिर इब्न अब्दुल्ला अंसारी का नाम है, अबू सईद खुदरी का नाम है, इन सबको जलील किया गया। और उसके बाद अब तवज्जो यहाँ पर, एक मंजिल है जो बहुत हम सब के लिए एक हसास मरहला है कि अगर करबला तक तुम नहीं आओगे, अगर खून न दोगे, अगर वाकई जो हुर्रियत का मैदान है वहाँ पर नहीं आओगे, तो किस तरह से तुम्हें जलील होना पड़ेगा। हुसैन वहाँ आवाज़ दे रहे हैं हयात मिन्नत जिल्ला, और हयात मिन्नत जिल्ला के बाद ये हुसैन की इज्जत है कि सर कट जाने के बाद भी नौके नेजा पे बुलंद है। और यहाँ पर आइए कि जो लोग अपने आप को बचा रहे थे और करबला न पहुंचे उनके साथ क्या हुआ। अब तारीख ये कहती है कि जितना मार सकते थे, जितनी काट कर सकते थे, जितना खून बहा सकते थे बहा दिया लश्कर शाम ने। और फिर मुस्लिम इब्ने उक़बा ने क्या किया कि जितने फिर घर में जिंदा अफराद और जवान थे सबको लाइन से खड़ा किया। ये कौन लोग हैं, ये वो लोग हैं कि जिन्हें इमाम बुला रहे थे करबला आने के लिए, तो आने के लिए लोग तैयार नहीं थे, जो करबला नहीं पहुंचे। जब करबला नहीं पहुंचे तो अंजाम क्या हुआ, अंजाम क्या बहुत अच्छा हो गया, क्या जो दुनिया चाहते थे वो दुनिया मिल गई, नहीं।
हुसैन की इन्होंने बयत नहीं की, फिर क्या हुआ, इनको मुस्लिम इब्ने उकबा ने लाइन से खड़ा किया, और लाइन से खड़ा करने के बाद गर्म गर्म मोहर ली, और मोहर लेने के बाद हर एक से कहा कि अपने शानों को, अपने लिबास को, अपने कपड़ों को हटाओ, शाना सामने मोहर लगाई यजीद की गुलामी की। लाइन से लेके पूरे मदीने में जितने वो अफराद जो बचे थे, हर एक के शाने पर अब यजीदियत की मोहर थी। तो ये इसका मतलब यह है कि तारीख यह आवाज़ दे रही है कि अगर तुम हुसैनियत की हुर्रियत को कबूल करने के लिए तैयार नहीं हो तो यजीदियत की गुलामी की छाप लेके इस दुनिया से जाओगे। सलावात पढ़ दे मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। हुसैनी जो तर्ज ज़िंदगी है अगर उसे इख्तियार ना करोगे तो देखें कि जो शुहदाए करबला थे वो कितने आज़ाद, उसके बाद ये सब ग़ुलाम, और किस अंदाज से ज़िल्लत आमेज़ ज़िंदगी है। एक और नमूना आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ कि अगर हम हुसैनी तर्ज ज़िंदगी को इख्तियार नहीं करेंगे तो ज़िल्लतें हमारा मुकद्दर हैं और कोई हमें नहीं रोक सकता। तारीख हमारे सामने है, एक दर्स दे रही है तारीख। एक शख्सियत है तारीख में और बहुत बड़ा नाम है, तकरीबन 1800 अहादीस इस शख्सियत ने नकल किए, जिन्हें सहाबी पैगंबर कहा जाता है, पैगंबर के एक बड़े सहाबी। और इनका अंदाज़ ये है कि जब मौला मक्के से रुखसत हो रहे हैं तो मौला के पास आए हैं, ये सहाबी मौला के पास आए हैं, और मौला से आके कहते हैं कि मौला न जाइए, लेकिन मौला आवाज़ देते हैं कि मुझे जाना है, इसलिए कि मैं अपने लिए नहीं जा रहा हूँ, दीन को बचाने के लिए जा रहा हूँ, तुम भी आओ मेरे साथ। मन काना बादलन फीना मुहजतहू फलयरहल माना, जो भी अपनी रगे गर्दन का खून दे सकता है, जो खून दे सकता है वो हमारे साथ आए। यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बता रहे हैं कि करबला क्या है। करबला तुम्हें बहुत कुछ मकाम मनसब दौलत ताकत सरवत नहीं देगी, बल्कि करबला तुम्हारा खून चाहती है। क्या तुम दे सकते हो दीन की राह में? खून दीन की राह में चाहती है, कुर्बानी चाहती है, फिदाकारी चाहती है, क्या तुम लुटा सकते हो? अगर इतनी ताकत है तो आओ हुसैन के साथ, नहीं है तो अपने आप को आमादा करो, तैयार करो, प्रिपेयर करो अपने आप को, उस मंजिल तक लेके आओ, उसके बाद कहना कि काश हम करबला में होते, उसके बाद कहना तो अच्छा लगेगा। ये मंजिल है। कहते हैं कि मौला मैं आपके साथ करबला आ नहीं सकता, लेकिन मैंने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम, देखा है कि इस सीने अकदस का बोसा लेते थे, मैं भी इस सुन्नत पर अमल करना चाहता हूँ। बोसा लिया है, ज़ारो कतार गिरिया कर रहे हैं, रो रहे हैं, गिरिया कर रहे हैं, रो रहे हैं, लेकिन हुसैन के साथ आने के लिए तैयार नहीं है। इसका मतलब यह है कि अगर सिर्फ इंसान गिरिया करे और गिरिया करने के बाद इंसान की मारिफत उस मकाम पर ना पहुँचे कि जहाँ पर इंसान सोचे कि शहादत हमारा मुकद्दर है, फिर इंसान उस मंजिल पर नहीं आता है कि हुसैन उसे बुलाएं और हुसैन अपने साथ लेके चलें। वो कारवाने इश्क हुसैनी का हमराही नहीं बनता है, साथी नहीं बनता है। ये वो शख्सियत है, तवज्जो कीजिएगा, ये वो शख्सियत है कि जिसने हुसैन को छोड़ा, मक्के में मिले, हुसैन का साथ नहीं दिया। और ये वो शख्सियत है कि इससे पहले जब मौलाए कायनात की ज़ाहरी खिलाफत आई और लोगों ने बैत करना शुरू की है, तो ये वो शख्सियत है कि जिसके बारे में अम्मार यासिर कहते हैं कि मौला अगर आप कहें तो उसको पकड़ के लेके आऊँ, और एक नकल में है कि मालिक अश्तर ने कहा मैं इसको अभी लेके आता हूँ, इसकी गुद्दी पकड़ के लेके आता हूँ, सर के बाल पकड़ के लेके आऊँगा, पीछे के इसको लेके आता हूँ मैं, आप बताइए कि क्या करना है। तो मौला ने कहा नहीं, इसको छोड़ दो, हमें इसकी बैत की ज़रूरत नहीं है। ये देखें, यह आज़ादी है, यह हुर्रियत है कि जहाँ पर इंसान ये समझता है कि आजकल के इस दौर में यही है कि फलां अगर हमारे फेवर में आ जाएँ, हमारी पार्टी में आ जाएँ, हमारा साथ दे दें तो हमारा मसला हल हो जाएगा, चूँकि एक बड़ा शख्स है, बड़ा नाम है। लेकिन मौला को बड़े नामों की ज़रूरत नहीं है, मौला का तो नाम ही अली है, तो अली को किसी की ज़रूरत नहीं है, अली तो ख़ुद बुलंदी पर है। और बस अब यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं उनको छोड़ रहा हूँ। एक मंजिल मौला ने मना कर दिया कि नहीं, ये वो शख्स है कि जिसने, ये रसूल अल्लाह का वो सहाबी है कि जिसने मौला की बैत नहीं की, वहाँ मौला की बैत नहीं की, 25 साल तक उधर बैत नहीं की, और उसके बाद इमाम जब निकल रहे हैं तो इमाम का साथ देने के लिए तैयार नहीं है।
अब उसके बाद जब मंजरनामा बदलता है, पूरी तवज्जो कीजिएगा, जब तारीख बदलती है और हज्जाज हाकिम होता है, तो वो दरिंदा इंसान कि जिसने हजारों लोगों को तहतेक कर दिया, उस वक्त तक इसका खाना हजम नहीं होता था जब तक कि किसी सादात में आले जहरा को तड़पता हुआ कत्ल होता हुआ अपने सामने ना देखे, तब तक खाना नहीं खाता था। इसके जब ये मरा है तो इसकी जेल में जाके आप देखें कितने लोग बरहना उरियां, मर्द उजन, ख्वातीन और मर्द उरियां बेलिबास कैद थे, जिनकी तादाद 10,000 तक बताई जाती है। 20,000 की तादाद में ख्वातीन थी या उससे ज़्यादा, और तकरीबन 30,000 मर्द थे जो बग़ैर किसी छत के ऐसे ही खुले हुए जिंदान में थे, और उनमें से हर रोज़ कितनी ही तादाद को ये कत्ल किया करता था, ज़िबह किया करता था। ये ऐसा दरिंदा है, और ऐसा दरिंदा कि जब ये आया है और पहला खुतबा दिया है तो कहता है लोगों को देख के कि तुम सबको मैं देख रहा हूँ कि तुम्हारे सरों की फसल एकदम तैयार है, आमादा है सर उतारने के लिए, और मैं जो फैसला करूँगा तो मेरा फैसला कलम से नहीं होगा, मेरा फैसला ये तलवार करेगी। ये इस तरह से इसका खुतबा है। और जब आया है तो दहशत के लिए इसने जहाँ पर इसका आराम करने का मकाम है, जहाँ पर इसका इस्तराहत करने का, जहाँ पर ये आराम करता है, वहाँ तक आने के लिए जो गली है उस पूरी गली में दोनों कोनों में इसने सर लटकाए हुए हैं, लोगों को कत्ल करके सर लटक रहे हैं गली में, और मशालें हैं जो जल रही हैं ताकि लोग देख भी लें। तो कितनी दहशत और वहशत इस आलम में, तवज्जो कीजिएगा, एक मंजिल तक लेके आना चाहता हूँ। अगर इमाम हुसैन की हुर्रियत तक हम नहीं पहुँचे और हमने करबला की हुर्रियत को नहीं समझा तो किस तरह से जिल्लतें हमारा मुकद्दर बनेंगी। अगर हुसैन की हमराही का हौसला न पैदा कर सके तो किस तरह से हमें कितने खबीस लोगों की गुलामी का कलादा अपने गले में डालना पड़ेगा। तो देखिए जब इतनी दहशत और दहशत फैलाई हज्जाज ने तो क्या आलम हुआ, यही शख्स कि जिसने मौलाए कायनात की बैत नहीं की थी, यही शख्स जिसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का साथ नहीं दिया था, यही आता है रात की तारीकी में जब बहुत सारे लोग हैं हज्जाज के हाथों पर बैत कर रहे हैं, सब डरे हुए लोग डर के मारे बैत कर रहे हैं इसके हाथों पर, और रात हो गई और उसने कहा कि बस अब मुझे इस्तराहत करना है, मुझे आराम करना है, आराम करने के चला गया, दरवाज़ा बंद हो गया। ये शख्स पहुंचा कि जिसने इमाम की बैत नहीं की है, मौलाए कायनात की बैत नहीं की है, जिसने इमाम हुसैन का साथ देने के लिए अपने आप को आमादा नहीं किया है, जबकि मौला बार बार बुला रहे तो कह रहे थे याद रखो अगर तुम मुझे छोड़ोगे तो ये मत समझो कि तुम एक इज्जतमंदाना ज़िंदगी गुजारोगे, नहीं बहुत जलील होगे। और वही हुआ, ये मौला की बद्दुआ थी। ये शख्स पहुंचता है रात की तारीकी में, दरवाज़ा बंद हो गया, बैत ख़त्म हो गई, तो ये जाकर जो बाहर निगहबान और दरबान है उससे कहता है, जो सिक्योरिटी गार्ड उससे कहता है कि मुझे अंदर जाने की इजाज़त दी जाए, ताकि अंदर जाने की तो इजाज़त नहीं है, बयात का सिलसिला ख़त्म हो गया, नहीं मेरे लिए मुझे बहुत ज़रूरी काम है, जाके बताओ कि फ़लाँ आया है। चूँकि बहरहाल इसका नाम था तो ये गार्ड भी पहचानता था, ये जो निगहबान था दरबान था ये भी पहचानता था, एक बड़ी शख्सियत का बेटा था। कहा ठीक है आप कहते हैं तो मैं जाके बताता हूँ। बताया जाके कि कौन है, कहा फ़लाँ आया हुआ है। ओह ये कौन से वक्त पर आया है, कहा बहरहाल आया हुआ है, कहता है कि ज़रूरी काम है, कहा भेजो। तो जब पहुँचा है तो हज्जाज लेटा हुआ था चादर तान के अपने पैरों पर लेटा हुआ था, और लेटे लेटे पूछता है क्यों आए हो। अब सुनिएगा जवाब, तुम्हारी बैत करने के लिए आया हूं। बैत करने के लिए इस वक्त क्यों आए हो, सुबह में आ जाते। कहा नहीं, मैंने रसूलुल्लाह से हदीस सुनी है कि रसूलुल्लाह फरमाया करते थे मम माता वलम यारिफ इमामा जमाने ही माता मीततन जाहिलिया। मैंने हदीस सुनी है कि हुजूर फरमाते थे कि अगर कोई अपने ज़माने के इमाम को पहचाने बगैर मर जाए तो उसकी मौत जाहिलियत की मौत है, मैं जाहिलियत की मौत नहीं मरना चाहता। तो शायद तो इस मंजिल पर आप गौर कीजिए, मैं जाहिलियत की मौत नहीं मरना चाहता। तो शायद हज्जाज ने कहा बदबख्त आज तुझे ये हदीस याद है, और जब गदीर में मौलाए कायनात को अपने दोनों हाथों पर उठाकर रसूलुल्लाह ने कहा था मन कुंतो मौला फहादा अलीउन मौला, तो हदीस तुझे याद नहीं थी, तब तुझे बैत याद नहीं आ रही थी, तब जाहिलियत का दौर नहीं था, अब जाहिलियत का दौर है। अब उसके बाद अजीजों तारीख ने लिखा, अब तारीख उठाकर देखें,
तारीख ने लिखा कि हज्जाज ने यह गवारा नहीं किया कि सोते हुए हाथ दे और कहे कि इस पर बैत कर ले, बल्कि इसी तरह सोते हुए अपना पैर बढ़ाया। ओ बदबख्त, अगर बैत करना है, जाहिलियत की मौत से बचना चाहता है तो मेरे पैरों पर बैत कर ले। झुका, हज्जाज के अंगूठे को चूमा, बैत की। तारीख ने लिखा कि वो जलील लोग जो अली इब्ने अबी तालिब जैसे शरीफ हाथों पे बैत नहीं करते हैं, हज्जाज जैसे के पैरों पे गिर के बैत करना पड़ती है। सलावात पढ़ दे मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। और तारीख ने लिखा कि बैत न करने की अगर वो भरपाई नहीं करते हैं और हुसैन आवाज देते हैं और हुसैन के साथ देने के लिए तैयार नहीं होते, तो किस मंजिल पर उन्हें झुकना पड़ता है और जलील होना पड़ता है, किस मंजिल पर। ये तारीख है करबला, हमारे लिए एक दर्स है, ये दर्सगाह है, ये मकतब हुर्रियत है। यहाँ पे हमें इज्जतें मिलती हैं, यहाँ पे हमें उरूज मिलता है, यहाँ पे इंसानी विकार हासिल होता है। और अगर हम हुसैन से दूर हो जाएं तो जिल्लतें हमारा दामन थाम लेती हैं। बस अजीज़ों, इसी मंजिल पर अपनी गुफ्तगू को रोकते हुए, जो हुर होते हैं, जो आज़ाद होते हैं, जिनके वजूद के अंदर हुर्रियत पाई जाती है, वो बहाने नहीं बनाते। ये तो बहाना बना रहा था। जब मौलाए कायनात से बैत की बात हुई तो कहता था, मौला इसलिए बैत नहीं करूँगा चूँकि मैंने देखा आप अहले क़िबला से जंग कर रहे हैं, जो क़िबले की तरफ रुक करके नमाज़ पढ़ते हैं, वो मैं देख रहा हूँ उनसे आपकी जंग है, इसलिए बैत नहीं करूँगा। हुसैन का साथ यहाँ नहीं दिया, बहाना कर रहा है कि मुझे पता है कि कोई फ़ायदा नहीं होगा। लेकिन करबला हमें बताती है, जो हकीकी माना में आज़ाद होते हैं, हकीकी माना में जिनके वजूद के अंदर हुर्रियत होती है, वो तमाम तर मसाइल के बावजूद, जब पूरे कूफे को छावनी बना दिया गया है और पूरे कूफे के चप्पे चप्पे पर सिपाही हैं इब्ने ज़ियाद के, तब भी वो बहाना नहीं बनाते कि मौला क्या करते, सिपाही हर तरफ थे, हम पकड़ लिए जाते तो क्या होता। नहीं, वो बहानों को ख़त्म करते हैं हबीब इब्ने मज़ाहिर की तरह, आगे बढ़ते हैं, चूँकि वजूद के अंदर आज़ादी और हुर्रियत पाई जाती है। और शायद यही वजह है कि हुसैन इंतखाब करते हैं एक ऐसे दोस्त को जो मियारे दोस्ती पर खरा उतरता है। दोस्त के सिलसिले से आप हदीस देखें, हदीस क्या बयान करती है, दोस्त कौन होता है। हदीस में है, हदीस मासूम, के दोस्त वो है जो मुश्किल वक्त में अपने दोस्त का साथ दे। ला यकूनो सदीक सदीकन, उस वक्त तक एक इंसान किसी का दोस्त नहीं हो सकता जब तक के तीन मकामात पर अपने दोस्त का साथ न दे। पहली मंजिल, मुश्किलों में, मसाइब में, परेशानियों में उसका साथ न दे। दूसरी मंजिल, अगर दोस्त न हो, कहीं चला जाए तो उसके अहलोयाल, उसके खानवादे को, उसके घर वालों को अगर न देखे तो ये दोस्त नहीं है, उस दोस्त की जिम्मेदारी होती है। तीसरी मंजिल, दोस्त के इंतकाल के बाद, इस दुनिया से गुजर जाने के बाद, उसके बच्चों की, उसके घर वालों की किफालत अगर न करे तो हकीकत में दोस्त नहीं है। दोस्ती के सिलसिले से बहुत सारी बातें थी, उनको छोड़ रहा हूँ। बस एक मंजिल अजीज़ों, के हुसैन के बचपन के दोस्त का मातम करना है, हबीब इब्ने मज़ाहिर का। और ये बड़ी अजीम शख्सियत है जिसके वजूद के अंदर आज़ादी पाई जाती थी, जिसके वजूद के अंदर हुर्रियत पाई जाती थी। अजीज़ों, जब कभी इस दुनिया में कोई दोस्त किसी दोस्त को धोखा देता है, पीछे से खंजर मारता है, तो दिल तड़प के देखता है उस हबीब इब्ने मज़ाहिर की तरफ, एक कैसा दोस्त था। कोई बहाना नहीं, कुछ नहीं, मौला ने बुलाया और आ गया, अपने आप को कुर्बान कर दिया। अब थोड़ा सा गौर करें, हम इस दुनिया में जब आए तो परवरदिगार ने कुछ हमारे रिश्ते बनाए, हमारे कुछ रिश्ते हैं, और हमारी ज़िंदगी को अल्लाह ने रिश्तों के हिसार में रखा है। भाई का रिश्ता, बाप का रिश्ता, बहन का रिश्ता, मामू का रिश्ता, चचा का रिश्ता, ये सारे रिश्ते वो हैं कि जो परवरदिगार ने बनाए हैं। हमारे इसमें कोई इख्तियार नहीं है, कौन हमारा भाई होगा हमारा इख्तियार नहीं, हमारा बाप हमारा इख्तियार नहीं है, माँ कौन होगी हमारा खुद का इख्तियार नहीं है। अल्लाह ने रिश्ता बनाया है, जिसको जितने रिश्ते दे दिए अल्लाह ने दिए। लेकिन
परवरदिगार ने एक अजीब एहतमाम किया कि इस दुनिया में जितने भी रिश्ते हैं, ज़ाहिर है कि इस दुनिया में मौत और हयात है, कोई भी रिश्ता कभी भी ख़त्म हो सकता है, जा सकता है, छूट सकता है, लेकिन परवरदिगार ने क्या किया कि एक रिश्ता हमारे हवाले कर दिया, एक रिश्ता हमारे हवाले कर दिया कि सारे रिश्ते मैं बनाऊंगा, एक रिश्ता वह है जो तुम खुद बनाओगे और वह दोस्ती का रिश्ता होगा। और यह दोस्ती का रिश्ता खून जिगर चाहता है, जितना खून जिगर पिलाओगे उतना यह दोस्ता यह रिश्ता परवान चढ़ेगा। और यह वो रिश्ता है जो कभी कभी हर रिश्ते की भरपाई करता है। एक दोस्त अगर अच्छा दोस्त है तो कभी यही दोस्त बाप के इंतकाल के बाद बाप बन जाता है, कभी यही दोस्त भाई की कमी को पूरी करता है, कभी ये दोस्त इंसान के लिए माँ की शफ़क़तें लुटाता है। ये एक रिश्ता न जाने कितने रिश्तों पर भारी हो जाता है अगर इस रिश्ते के अंदर सदाकत पाई जाती हो, इसके अंदर सच्चाई पाई जाती हो। बाज़ीज़ो हुसैन ने भी हबीब के साथ एक रिश्ता बनाया, रिश्ता दोस्ती, और ऐसा रिश्ता बनाया कि जब नरगए आदा में घिर गए हुसैन, दश्त करबला में एक बहन की आवाज़ गूंजी, भैया जब भी सुनती हूँ तो इतना सुनती हूँ कि पिसर सात का लश्कर आ रहा है, खुली का लश्कर, इब्ने ज़ियाद की लश्कर की कोई टुकड़ी आ रही है, हर तरफ जब भी सुनती हूँ और शोर होता है और घोड़ों की टापों की आवाज़ें आती हैं, तो जब भी सुनती हूँ कौन आया तो पता चलता है कि दुश्मन का लश्कर आया। ए भैया, इस दस्ते बयाबान में कोई आपका चाहने वाला नहीं है। अजीजो, ये सोच के गिरिया करना कि हुसैन के बचपन के दोस्त का मातम है, उसका मातम है कि जो ज़ैनब के दिल की ढारस बन गया, हबीब इब्ने मज़ाहिर। बाज़ीज़ो, इस मंजिल पर इमाम हुसैन ने ख़त लिखा है। बाज़ मकातिल कहते हैं कि ख़त रास्ते से लिखा था, ख़त लिखा। हमारे उलमा बरसगीर में पढ़ते हैं कि मौला ने जनाब ज़ैनब ने जब यह आरज़ू की तो ख़त लिखा, और अजीब जुमले हैं ख़त के, मिनल हुसैन अलग़रीब इला रजुल अलफ़क़ीह हबीब इब्ने मज़ाहिर। हुसैन गरीब की जानिब से हबीब इब्ने मज़ाहिर के लिए जो फ़कीह हैं, और ख़त लिख के कासिद को दिया है। कासिद पहुँचा, दक्कुलबाब किया, हबीब खाना खा रहे हैं। आए, दरवाजे पे पहुँचे, कौन? काना बुरीदुल हुसैन, हुसैन का कासिद। लरज गए, बचपन का दोस्त और उसका नामा भर आया है। हबीब ने कांपते हुए हाथों से ख़त को लिया, ख़त को खोला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मिनल हुसैन अलग़रीब इला रजुल अलफ़क़ीह हबीब इब्ने मज़ाहिर। और उसके बाद के जुमले हैं, अंता तअलम क़राबतना मिन जद्दना रसूलल्लाह। हबीब, तुम्हें पता है रसूल अल्लाह से हमारी क्या रिश्तेदारी है। अंत आरफ बिना मिन्ना, तुम हमसे ज़्यादा पहचानते हो कि हम कौन हैं। हबीब, तुम्हारा बचपन का दोस्त करबला के मैदान में घिर गया है। हबीब, जल्दी मेरी मदद को आओ। ये जुमले हैं जो हबीब ने पढ़े, और पढ़ने के बाद अजीब एक जुमला उसके अंदर और था। वो जुमला हबीब के जिगर पर इस तरह से कारी साबित हुआ कि हबीब की आंखों से बेसाख्ता आंसू जारी हो गए। वो जुमला ये था, हबीब अंता जू शई बतूँ व गैरा। हबीब, तुम तो साहिब गैरत हो, हबीब तुम तो गैरतदार बहादुर इंसान हो। तुम समझते हो कि गैरतदार इंसान अगर दुश्मनों के नरगे में घिर जाए तो उसकी क्या हालत होती है। बाजू, ये वो मंजिल है कि रोते हुए पहुंचे हैं हबीब। खाना खा रही थी जोजा, क्या हुआ? कहा, हुसैन का ख़त आया है। क्या लिखा? नुसरत के लिए बुलाया है। क्या सोच रहे हो हबीब? कहा, मैं सोच रहा हूँ जाऊँ अगर तो तेरा क्या होगा। इतना सुनना था। एक मरतबा कहती है, हबीब ए हबीब, अरे खाक खा के मैं जिंदा लहरूंगी, जाओ, फरजंदे जहरा पुकार रहा है, तुम सोच रहे हो। अजीजों, इस तरह से गिरिया करो कि हुसैन कहें, हाँ मेरे चाहने वाले, मेरे दोस्त के मातम का तुमने हक अदा कर दिया। गिरिया की आवाजों को बुलंद रखना, हुसैन के बचपन के दोस्त का मातम है।
और उस मंजिल पर जब हबीब पहुंचे हैं करबला में, तो जैसे ही हबीब करबला में पहुंचे हैं, उधर हुसैन ने आवाज दी, अब्बास दौड़ो, अकबर आगे बढ़ो, अरे कासिम आगे बढ़ो, मेरा मेहमान आ गया। अरे नारे तकबीर की आवाज इधर बुलंद हुई है, उधर फिजा ने आवाज दी, ए बीबी मरहबा मरहबा, बहुत मुबारक हो, अरे मैदाने करबला में आपके आका और मौला, अरे फरजंदे जहरा आपके भाई के दोस्त की आमद है। ए क्या कहा फिजा, क्या हबीब आए हैं? कहा हबीब आ गए, आ गए। एक मर्तबा अजीब जुमले हैं, आहदी फिजा मेरे करीबा, फिजा गई, ए फिजा अरे जाके हबीब को मेरा सलाम कहना। अरे अजीजो मक्तल ने अजीब जुमले लिखे हैं, फिजा आई, ए हबीब खुशाब हाल, अरे जहरा की बेटी सानी है जहरा, अरे जैनब शहजादी तुम्हें सलाम कहती है, मैंने कहीं और नहीं देखा। लेकिन अल्लाह ने जवादी ने लिखा, एक मर्तबा हबीब घोड़े से उतरे, जमीने करबला पे बैठे, खाके करबला को उठाया, अपने सर पे डालते जाते हैं और कहते जाते हैं, हाय वो वक्त आ गया कि शहजादियां गुलामों को सलाम कहे। ये मंजिल है हबीब इब्ने मज़ाहिर की, इस तरह से पहुंचे हैं कि जैनब सलाम कर रही है। और ये एक मंजिल नहीं, एक और मकाम, दो मंजिलें ज़हमत तो खत्म कर रहा हूं। शब आशूर, रात की तारीकी और मौला के खेमों से तस्बीह और तहलील की आवाजें आ रही हैं। नाफे बिन हिलाल तलाया फिर रहे हैं खेमों के अतराफ में, देख रहे हैं कहीं दुश्मन तो इस तरफ से नहीं आ रहा है, और हिफाजत कर रहे हैं खयाम की। एक मंजिल पर पहुंचे ऐसे जगह के जहां एक बहन अपने भाई से गुफ्तगू कर रही थी, कानों से सुना, अजीब आवाज़ थी जैनब की, भैया तुमने अपने जानसारों को, अपने सहाबियों को, ये जो आए हैं अंसार, इनको तुमने आजमा तो लिया है भैया। एक दर्द है जैनब का, क्योंकि जैनब जानती हैं कि बहुत लोग आते हैं, दावा करते हैं, चाहने का दावा करते हैं, इश्क का दावा करते हैं, लेकिन सब छोड़ जाते हैं। बच्ची थी जैनब, छोटी थी, देखा रसूलुल्लाह का जनाजा छोड़ के चले गए, और ये वो लोग थे जो दावा करते थे कि रसूल के ऊपर सब कुछ फिदा कर देंगे। उसके बाद खुद जैनब ने देखा है कि जिसे रसूलुल्लाह कहा करते थे कि मेरी पारे जिगर है, उसके दर पर ताजियत के लिए तो ना आए, लकड़ियां लेके आए जलाने के लिए, ये जैनब देख रही हैं। उसके बाद जैनब ने देखा है कि बाबा की जब शहादत हुई है किस तरह से थे, कि रात की तारीकी में मौला के जनाजे को उठाया गया है और लोगों को पता नहीं है, एक अरसे तक मौला की कब्र छिपाई गई है, लोगों को पता नहीं, इमाम सादिक के जमाने में पता चला है। ये मंजिल है, गुर्बतों को जैनब पहचानती है। और उस मंजिल पर कि जब भैया हसन का जनाजा उठा है तो तीरों की बारिश हुई है, जैनब को पता है ये दावे करने वाले तो बहुत हैं, लेकिन उसके बाद दावे से मुकर जाते हैं, फिर जाते हैं, अहद पैमान करते हैं, फिर तोड़ देते हैं। भैया तुमने अपने जानसारों को आजमा तो लिया है। नाफे के कानों में आवाज पहुंची, और जैसे ही आवाज पहुंची पूरा वजूद लरज गया। किसको तलाश करते, तलाश करते करते आए हबीब इब्ने मज़ाहिर के पास। ए हबीब गजब हो गया, क्या हुआ? ए हबीब गजब हो गया, गजब हो गया, क्या हुआ? नाफे, शहजादी को हमारी वफा पे एतबार नहीं है, शहजादी को हमारी वफा पे एतबार नहीं है, सलाम करो हुसैन के इस दोस्त को, कैसे एतबार वफा दिखाया। एक मर्तबा आगे बढ़े आए ज़ुहैर कैन, निकलो मुस्लिम इब्ने उसदा बाहर आओ, सईद बाहर आओ, बुरैर बाहर आओ, अरे सब निकलो, अरफा बाहर निकलो, ये वक्त इस्तराहत का नहीं है, अपनी वफा का एतबार दिलाने का है। सब असहाब को लिया, पीछे पीछे असहाब हुसैनी, आगे आगे हुसैन के बचपन का दोस्त हबीब इब्ने मज़ाहिर। एक मर्तबा आए जनाबे ज़ैनब के खैमे के बाहर खड़े हुए, आवाज दी, ए जानसारो वफा का एतबार दिलाना है, मैं जैसे ही इशारा करूं तलवारों को निकाल लेना, अपने गलों पर, अपनी गर्दनों पर रख लेना। हर एक ने हबीब के इशारे पर तलवार को निकाला, अपने गले पर रख लिया। हबीब की आवाज फजाए करबला में गूंजी, ए शहजादी कुछ कहने के लिए आए हैं। ज़ैनब एक मर्तबा देख रही हैं, ए हबीब क्या हुआ? हबीब किस तरह से कहें, न जाने किस लहजे में सारी कायनात का दर्द हबीब ने अपने सीने में समेटा, और समेटने के बाद आवाज दी, शहजादी सुना है आपको हमारी वफा पे एतबार नहीं है, ए शहजादी एक इशारा कीजिए, हम अपने सरों को भी काट के आपके कदमों में डाल देंगे।
हाँ हबीब, अरे ये शबे आशूर थी, तुमने एतबारे वफा दिला दिया, ज़ैनब का दिल ठंडा हो गया होगा, भराया होगा, ऐसे मेरे जानेसार जब तक हैं, अरे मेरे भाई को कौन कुछ हमला कर सकता है, कौन नुकसान पहुंचा सकता है। मैं कहूंगा ए हबीब, अरे तुमने एतबारे वफा तो दिला दिया, लेकिन असरे आशूर तुमने हुसैन को तनहा छोड़ दिया। ये एक मंजिल, और दूसरी मंजिल और ज़हमत को तमाम कर रहा हूँ हबीब इब्ने मज़ाहिर की। दूसरी मंजिल वो है कि जब मौला आते हैं और अबू सुमामे सैयद अबी असदी कहते हैं कि मौला ये वक्त नमाज है, और मौला आवाज़ देते हैं कद जालक अल्लाह मिनल मुसल्लीन, तुमने अच्छे वक्त पर याद दिलाया है, जाओ अब नमाज की नमाज का ऐलान करो, और मौला अजान दिलवाते हैं और नमाज के लिए आमादा हैं। ये वो मंजिल है कि जब नमाज के लिए सफ आमादा होती है, शहादत जनाब हबीब पढ़ रहा हूँ, आमादा होती है, जब सब आमादा होती है तो उस मंजिल पर एक आवाज़ बुलंद होती है, हुसैन तुम्हारी ये नमाज कबूल नहीं। उस वक्त कौन उठता है? हबीब इब्ने मज़ाहिर। क्या कहते हैं? हुसैन से अपने बचपन के दोस्त से, मौला आप नमाज पढ़िए, इन खबीसों को, इन लाइनों को मैं देखता हूँ। आखिरी जुमले में ज़हमत को ख़त्म कर रहा हूँ। एक मरतबा हबीब आगे बढ़ते हैं, मौला नमाज शुरू करते हैं, इधर मौला की नमाज शुरू हुई, उधर हबीब की जंग शुरू हुई, मौला नमाज पढ़ते जाते हैं, हबीब तलवार चलाते जाते हैं, देखते जाते हैं मुड़कर कि मौला रुकू में है, मौला क़याम में है, मौला सजदे में है, उधर हबीब के जख्मों पे जख्म लग रहे हैं, तलवारों पे तलवारें लग रही हैं, नेज़ों पे नेज़े लग रहे हैं, लेकिन हबीब पूरी ताकत को समेटे हुए अपने बचपन के दोस्त को भी देखते हैं कि उसकी नमाज हो रही है कि नहीं, और यह भी देखते हैं कि कोई हमला, कोई तीर, कोई तलवार मौला तक ना पहुंचे। हबीब अपने जिस्म को आगे लेके हमले करते जाते हैं, एक नजर दुश्मन पर है, एक नजर अपने बचपन के साथी पर है। इधर मौला ने सलाम किया, सजदा करने के बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहु, उधर हबीब अरे तेरा के जमीन करबला पे आए, और ये वो मंजिल है कि हबीब ने अपने दोस्त को सलाम आखिर कहा। हाँ हबीब ने ये नमाज पूरी पढ़वा दी। बाजी तो मैं खत्म कर रहा हूँ। उस मंजिल पर हुसैन आगे बढ़े और मक्तल के जुमले हैं, फब्बान अल इंकसार अला वजहिल हुसैन, अपने दोस्त के जख्मी होकर गिरने पर हुसैन के चेहरे पर शिकस्तगी के आसार नुमाया हो गए। बाजीज़ों हबीब के सर को लिया, अरे जख्म है, खून निकल रहा है, कोई आगे बढ़ा, कोई वसीयत है हबीब करना चाहते हो? कोई जुमले न थे, इतनी ताकत न थी कि हबीब जबान से कुछ कहते, एक मर्तबा इशारा किया, बस मेरे मौला की हिफाजत करते रहना, ये कह के दम तोड़ दिया। बाजीज़ों एक जुमला, मजलिस खत्म हो गई। मैं कहूंगा हबीब, अरे ये जोहर की नमाज थी, तुमने पढ़वा दी, अरे असर का सजदा भी करवा दो। पूछते फरज पे हुसैन डगमगा रहे हैं, कोई तीर, कोई तलवार, कोई नैजा? ए जोहर की नमाज पढ़ाने वाले, देखो न जाने कितने तीर, तुम्हारा बचपन का दोस्त, अरे किस आलम में शिमरा आगे बढ़ा, इधर के तीर उधर, उधर के इधर, अरे तल्ले ज़ैनबिया से एक आवाज फजाए करबला में गूंजी, ए पिसरे साथ तू देख रहा है मेरा माजा याज़मा से आलम लज़ीन सलमू अय्याम क़लब यनक़लबून इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। परवरदिगार वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद के हमारी इस मुख्तसर सी अदा को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। मेरे मालिक तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, इस वबा से बशरियत को निजात अता फरमा। परवरदिगार वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, ख़ास कर आशिकान हैदर कर्रार और आशिकान अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम को इस बीमारी, इस वबा से महफूज रख। परवरदिगार वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, जहाँ जहाँ पर भी बीमार हैं, मरीज़ हैं मोमिनीन, ख़ास तौर पर इस वबा से जूझ रहे परवरदिगार, उन सबको शिफाए आजिल और कामिल इनायत फरमा। मेरे वालिक तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, हमें शऊर बंदगी, शऊर हुसैनियत और शऊर हयात अता फरमा। मेरे मालिक तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, निज़ाम इस्लामी की हिफाजत फरमा। मेरे मालिक तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, मराजा कराम उलमा एज़ाम का साया हमारे सरों पर कायम दायम रख। इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील फरमा, हमें उनके आवान अंसार में शुमार फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस्समीउल अलीम।